नमस्कार। आज हम बनाने जा रहे हैं बेसन का हलवा। हमारे यहाँ तो बहुत प्रसिद्ध डिश है। आप बनाओगे तो आपको भी अच्छा लगेगा। ये हमने आधी कटोरी घी लिया है। ये गाय का घी है। 1 कटोरी चीनी और 1 कटोरी बेसन। गाइस हम बहुत मीठा खाते हैं, पूरा घी भी पूरा खाते हैं और मीठा भी पूरा खाते हैं, इसलिए हम 1 कटोरी ले रहे हैं। अगर आप कम मीठा खाते हो तो उससे कम डाल सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। आइए हम आपको दिखाते हैं। हम ये इसमें घी डाल लेंगे और ये बेसन हमने राजधानी का लिया है और आपको मोटा बेसन लेना है। आज ये घी गर्म हो जाएगा तो हम इसमें बेसन डाल देंगे। अब ये देखो घी पिघल गया है तो हम इसमें बेसन डाल देंगे। ये मैंने छान करके रखा है और हम आप इसको मीडियम आंच पर इसको अच्छे से भून लेंगे। इसको हम भूनते जाएंगे आराम से और इसको पता चल जाएगा आपको कलर से, खुशबू आने लगेगी। आपको पता चल जाएगा कि अब ये भून गया है। आपको क्या पड़ोसियों को ही पता चल जाएगा गाइस बेसन का हलवा बन रहा है कहीं। हमारे यहाँ तो बोल देते हैं हम लोग तो। हम आपको उसके थोड़ी देर में दिखाते हैं भून करके। देखिए गाइस जैसे ये भूनता जाएगा ऐसे और भी ये घी छोड़ता जाएगा। आप वैसे घी की क्वांटिटी भी कम कर सकते हैं। भाई हमारे यहाँ पूरा घी खाया जाता है तो पूरा घी डालते हैं हम लोग तो। घी के बिना हलवा ही क्या, हमारे यहाँ तो ये बोला जाता है। और आप इसको और अभी भी घी छोड़ेगा ये, अभी भी थोड़ा कलर भी चेंज होएगा। थोड़ी देर करते करते मीडियम आंच पे आप ऐसे करते जाइए। कई लोग अरब चाशनी बनाते हैं हलवे के लिए अलग से कि इसमें डालते हैं। हम लोग तो बस पानी डालेंगे और चीनी डालेंगे और हलवा तैयार हो जाएगा। ड्राई फ्रूट डालेंगे अपने यहाँ मनपसंद जो आपको चाहिए वो ड्राई फ्रूट डालें। और भाई सर्दियों में तो हमारे यहाँ डेली नाश्ते की ये डिश है। जो हार्ट के पेशेंट है वो ट्राई ना करें। और शुगर वालों के लिए भी ये अलाउ नहीं है ज़्यादा मीठा। गाइस इम्यूनिटी बढ़ाने का आजकल आप देख रहे हैं ना, बहुत अच्छा साधन है, लेकिन उनके लिए जो शुगर और हार्ट के पेशेंट नहीं है। क्योंकि आपको पता है घी एंटीबायोटिक भी होता है और एनर्जी वाला भी होता है और इसे खा के पूरी मेहनत भी आपको करनी होगी। चाहे आप योगा करें या घर में मेहनत करें अपने। ये देखिए ये आपका हो गया है, खुशबू भी आने लगी है। ये देखिए आप कलर चेंज हो गया है ना, तो इसलिए गैस को धीमी करके हम इसमें पानी डालेंगे। गाइस मैंने वो जो कटोरी आपको दिखाई थी चीनी वाली और घी वाली, उसी से 3 कटोरी पानी दिया है। ये सब माप तोल बिगनर के लिए है। एक्सपर्ट बिरयानियाँ तो कर लेती है अपनी माप पे। ये देखिए ये 3 कटोरी पानी और ये चीनी भी। अब थोड़ी देर से पकाएंगे, अच्छी तरह उबाल आएगा इसमें और हलवा तैयार है। और मेरे पास ही थोड़े से ड्राई फ्रूट हैं, मैं ये भी डाल दूंगी। और थोड़ी सी किशमिश भी हैं, मैंने पानी में डाल के रखी थी, मैं वो भी डाल दूंगी ताकि कुछ छूट ना जाए। और थोड़ा सा इसमें उबाल के ला लेंगे। देखिए गाइस ये बनकर तैयार हो गया है हमारा बेसन का हलवा। पूरी उत्तर प्रदेश के तो यह विशेष प्रसिद्ध सब मिठाई फैले इसके सामने। अब आप इसको ट्राई करना और लाइक करना, सब्सक्राइब करना, बेल आइकन का बटन दबाना और कमेंट करके मुझे बताना गाइस आपको कैसा बना, कैसा लगा, कैसा आइडिया हुआ, ये सब शेयर करना। अब हम कर देते हैं गैस बंद और इसको टेस्ट करते हैं। देखो गाइस आप इसको ट्राई करो और इसका स्वाद लो और हमें बताओ आपको कैसा लगा। धन्यवाद।